हेलो गाइस। तो गाइस आज का ये वाला वीडियो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाला है क्योंकि इस वाली वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि हम लोग 3x3 रूबिक्स क्यूब को सिर्फ और सिर्फ 3 सेकंड्स में कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो ये सॉल्व करना बहुत ही ज़्यादा आसान है। आपको बस 2 एल्गोरिदम्स याद करनी है। ज़्यादा टेंशन मत लीजिए। एक एल्गोरिदम स्क्रैम्बल करने की है एंड एक एल्गोरिदम उसको सॉल्व करने की है। ओके, तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो वो एल्गोरिदम स्क्रीन पे फ्लैश होगी। तो वो एल्गोरिदम क्या है, एक एक करके वो एल्गोरिदम आएगी और अगर आपको वो मूव्स करने नहीं आते तो आप मेरे मूव्स फॉलो कर सकते हैं। सबसे पहले डी क्लॉकवाइज, फिर L2 लेफ़्ट वाली लेयर को 2 बार, उसके बाद B2 बैक वाली लेयर को 2 बार, उसके बाद फिर L2 मतलब लेफ़्ट वाली लेयर को 2 बार, उसके बाद फिर R2 राइट वाली लेयर को 2 बार, फिर फ्रंट वाली लेयर को 2 बार, उसके बाद राइट वाली लेयर को 2 बार, उसके बाद ऊपर वाली लेयर को 2 बार, उसके बाद राइट वाली लेयर को 2 बार, उसके बाद डाउन वाली लेयर को एंटी क्लॉकवाइज, उसके बाद अपर वाली लेयर को एंटी क्लॉकवाइज, उसके बाद राइट वाली लेयर को एंटी क्लॉकवाइज, उसके बाद बैक वाली लेयर को क्लॉकवाइज, और उसके बाद F वाले लेयर को क्लॉकवाइज, उसके बाद L वाली लेयर को एंटी क्लॉकवाइज एंड उसके बाद D वाली लेयर को क्लॉकवाइज एंड उसके बाद राइट वाली लेयर को 2 बार। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं हमारा क्यूब स्क्रैम्बल हो चुका है। एक स्क्रैम्बल दिख रहा है, एकदम पूरा स्क्रैम्बल दिख रहा है, पर इसका जो सल्यूशन है वो आप देख के एकदम चौंक जाओगे। आप लोग सोच रहे हो इसी एल्गोरिदम को उल्टा करेंगे, तो नहीं, इसका एक अलग सल्यूशन है जो कि सिर्फ और सिर्फ 7 मूव्स का है। जी हाँ, वो सिर्फ और सिर्फ 7 मूव्स का है एंड स्क्रैम्बल भी आपको ग्रीन फ्रंट और वाइट टॉप पे रख के करना है एंड सॉल्यूशन भी उसी में होगा। या फिर आप ऐसे भी कर सकते हैं कि जैसे अगर आपने रेड को ऊपर रखा है ग्रीन को फ्रंट में, तो आप वैसे ही सॉल्व करेंगे और वैसे स्क्रैम्बल कर लेंगे। तो मैंने वाइट को अपर में रखा था एंड ग्रीन को फ्रंट में। तो अब मैं सॉल्यूशन करता हूँ। तो सबसे पहला है हमारा राइट वाली लेयर को 2 बार R2, उसके बाद है हमारा D' मतलब कि डाउन वाली लेयर को एंटी क्लॉकवाइज, उसके बाद क्या है हमारा L' मतलब कि L वाली लेयर को एंटी क्लॉकवाइज, उसके बाद क्या है हमारा F' मतलब फ्रंट वाली लेयर को एंटी क्लॉकवाइज, उसके बाद क्या है हमारा B' मतलब कि बैक वाली लेयर को एंटी क्लॉकवाइज, उसके बाद क्या है हमारा R' मतलब राइट वाली लेयर को एंटी क्लॉकवाइज, उसके बाद हमारा U' अपर वाली लेयर को एंटी क्लॉकवाइज। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं हमारा क्यूब पूरा सॉल्व हो चुका है सिर्फ 7 मूव्स में। तो ऐसे आप अपने फ्रेंड्स को भी इम्प्रेस कर सकते हैं, बस आपको थोड़ी प्रैक्टिस करनी होगी और ये 2 ही एल्गोरिदम याद करनी होगी। ओके, तो आई होप आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं एक नई वीडियो में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय।